P0300 कोड का मतलब है रैंडम और मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर। इसका सीधा अर्थ है कि इंजन के सिलेंडरों में आग कंबूशन सही तरीके से नहीं हो रही है, जिससे गाड़ी झटके ले रही है या पिकअप छोटी एच रही है। मारुति की BS6 गाड़ियों में इसे स्टेप बाय स्टेप ऐसे डायग्नोज करें। स्टेप 1, इग्निशन सिस्टम की जांच। मारुति की गाड़ियों में 90% मिसफायर की समस्या यहीं से होती है। स्पार्क प्लग निकालें और देखें कि क्या वे काले पीडीडीएच गए हैं या उनके बीच का गैप ज्यादा हो गया है। BS6 गाड़ियों में प्लग की लाइफ कम हो सकती है अगर ईंधन खराब हो। इग्निशन कॉइल्स, अगर एक ही सिलेंडर में दिक्कत है तो उस कॉइल को दूसरे सिलेंडर में डालकर देखें। अगर कोड बदल जाए, जैसे P0301 से P0302 हो जाए, तो मतलब कॉइल खराब है। वायरिंग हार्नेस, चूहे अक्सर इग्निशन कॉइल के तारों को काट देते हैं, जिससे करंट रुक कर आता है। स्टेप 2, फ्यूल सिस्टम की जांच। अगर स्पार्क प्लग सही है तो तेल की सप्लाई चेक करें। फ्यूल क्वालिटी, क्या आपने हाल ही में किसी नए पंप से पेट्रोल भरवाया है? मिलावटी पेट्रोल P0300 का सबसे बड़ा कारण है। फ्यूल इंजेक्टर गंदे होने पर स्प्रे सही नहीं होता। मारुति की BS6 गाड़ियों में इंजेक्टर सफाई क्लीनिंग की जरूरत पड़ सकती है। फ्यूल पंप प्रेशर, अगर पंप का प्रेशर कम है तो इंजन को पूरा तेल नहीं मिलेगा और वह झटके मारेगा। स्टेप 3, एयर वैक्यूम लीक। BS6 इंजन हवा के प्रेशर को लेकर बहुत संवेदनशील होते हैं। वैक्यूम हॉसेस, इंजन के पास कोई पतली पाइप कटी या ढीली तो नहीं है। थ्रॉटल बॉडी, अगर थ्रॉटल बॉडी बहुत गंदी है तो हवा का फ्लो बिगड़ जाता है। इसे थ्रॉटल बॉडी क्लीनर से साफ करें। स्टेप 4, सेंसर की जांच। सेंसर्स, मैप सेंसर, यह सेंसर हवा की मात्रा मापता है। अगर यह गंदा है तो गलत सिग्नल भेजेगा। क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर, अगर यह सेंसर खराब होने वाला हो तो टाइमिंग बिगड़ जाती है और P0300 कोड आ जाता है। त्वरित क्विक चेकलिस्ट। 1, बैटरी वोल्टेज। मारुति की स्मार्ट हाइब्रिड SHVS गाड़ियों में कमजोर बैटरी भी मिसफायर जैसे लक्षण दिखा सकती है। 2, EGR वाल्व, अगर EGR खुला रह जाए तो इंजन में बहुत ज्यादा धुआं वापस चला जाता है, जिससे मिसफायर होता है। सावधानी, अगर चेक इंजन लाइट ब्लिंक कर रही है तो गाड़ी न चलाएं। इससे आपका कीमती कैटालिटिक कन्वर्टर खराब हो सकता है।